नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में बताऊंगी एक बहुत ही खास नुस्खा जिसकी मदद से आप अपनी पुरानी से पुरानी सर्दी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, यह रेमेडी आयुर्वेदिक और घरेलू है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। दोस्तों, इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए 1 चम्मच अदरक का जूस, 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच मुलेठी पाउडर। मुलेठी पाउडर आप चाहें तो पतंजलि से भी ले सकते हैं। अदरक में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है जो सर्दी खांसी में बहुत ही फायदेमंद होता है। शहद में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है जिससे आप इन्फेक्शन जैसी समस्या से बचे रहते हैं। मुलेठी के अंदर एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है जो पुरानी से पुरानी खांसी सर्दी को बहुत जल्दी ठीक कर देती है। दोस्तों, आइए जानते हैं इस रेमेडी को बनाने का तरीका। इसके पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे जल्दी से कर लें, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों, इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल लें। उसमें 1 चम्मच अदरक का जूस, 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच मुलेठी पाउडर, इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। तो दोस्तों, अब आपका घरेलू नुस्खा तैयार है। इस रेमेडी को आप दिन में 2 बार 1-1 चम्मच खा लें। इसे आप कभी भी खा सकते हैं, खाने के बाद या पहले। दोस्तों, कुछ ही दिनों का इस्तेमाल से आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएगी। दोस्तों, अगर आप बाहर जा रहे हैं तो अचानक में खांसी हो जाती है, इसके लिए आप अपने साथ सूखी साबुत मुलेठी जरूर रखें। जब भी आपको खांसी महसूस हो, मुलेठी को मुंह में रख कर चूसते रहें। तो दोस्तों, यह मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।